الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكان بالمؤمنين رحيما وقال الله تعالى فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم میرے محترم دوستوں اور بزرگوں ہم سب کا ایک رب ہے جو بڑا مہربان ہے جو ہمارے اوپر ہم سے بھی زیادہ مہربان ہے اور ہم سے ہزاروں گنا زیادہ مہربان ہے جو ہر چیز میں ہمارے لیے خیر اور بھلائی چاہتے ہیں اور اس رب کے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایمان والوں کے لیے بڑے مہربان ہیں قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے خود اپنے لیے بھی فرمایا وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں بھی فرمایا لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَؤُوفٌ رَحِيمٌ ہم سب جانتے ہیں کہ رؤوف اور رحیم یہ اللہ تبارک و تعالی کے نام ہیں لیکن یہی دونوں نام خاص ایمان والوں کے تعلق سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بھی بیان فرمائے گئے تو اللہ تعالیٰ بھی ہمارے اوپر بڑے مہربان اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنی امت پر بڑے مہربان اس لیے ہر اس چیز کا حکم دیا جس میں ہمارا بھلا ہو اور ہر اس چیز سے منع کیا جس میں ہمارا نقصان ہو اللہ تبارک و تعالی نے جو شریعت بنائی ہے قرآن و حدیث کے ذریعے سے ہماری جو رہنمائی فرمائی ہے تو اس میں تمام بھلائیاں دین اور دنیا دونوں کی ہمیں بتا دی گئی اور دین اور دنیا کے اعتبار سے جتنے نقصان دہ چیزیں تھیں ان تمام چیزوں سے ہمیں منع فرما یہ اللہ تعالیٰ کا کتنا بڑا احسان ہے اس لیے کہ انسان تو نادان ہے جاہل ہے اس کو نہیں پتا کہ میرا فائدہ کس میں ہے اور نقصان کس میں ہے اگر اللہ تبارک و تعالی اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے ہمیں یہ چیزیں نہ بتاتے تو ہمیں یہ چیزیں معلوم نہ ہوتی جتنی بھی خیر اور بھلائی کی چیزیں تھیں اس کی طرف رہنمائی فرمائی گئی مثال کے طور پر آج ایک چیز ذکر کرنا ہے کہ کھانا اور پینا یہ ہم سب کی تمام انسانوں کی بلکہ تمام حیوانوں کی بنیادی ضرورت ہے فطری تقاضا ہے ہر جاندار کو بھوک لگتی ہے پیاس لگتی ہے اب یہ بھوک اور پیاس لگے تو پھر انسان کو کہنا نہیں پڑتا کہ کھاؤ اور پیو خود ہی انسان کی طبیعت کھانے اور پینے کی طرف چلتی ہے لیکن قربان جائے اللہ تبارک و تعالی کی رحمت پر اس نے قرآن مجید میں ہمیں کھانے اور پینے کا بھی حکم دیا کلو واشربو کھاؤ اور پیو باقاعدہ آرڈر جیسے نماز پڑھنے کا حکم ملا اقیم الصلاۃ ویسے ہی کھانے اور پینے کا بھی حکم دیا کہ یہ بھی تمہارے لیے ضروری ہے علماء لکھتے ہیں کہ اگر کوئی آدمی بلا عذر کے کھانا چھوڑ دے اور پینا بھی چھوڑ دے بھوک ہڑتال پر اتر جائے گاندھی جی کے رستے پر چلتا ہوا
कि जब तक हमारी मांग पूरी नहीं होगी हम खाएंगे और पिएंगे नहीं, और अमरनाथ अपवास पर उतर जाए। और इसमें मर गया शरीयत की नज़र में ये खुदकुशी करने वाला, आपघात करने वाला और बहुत बड़ा गुनहगार। इस तरह के मुतालबे शरान सही नहीं है, वो तो सामने वालों को डराने के लिए इस तरह के काम किए जाते, बाकी भूखा कोई नहीं रहता। वो खाली ऊपर दिखाते हैं कि भूखे हो गए, और डॉक्टर भी अपने होते वो दिखाते रहते प्रेशर डाउन हो रहा है, कौन खा, एक टाइम का खाना कोई छोड़ता नहीं है। बहरहाल तो अगर कोई आदमी न खाए और न पिए और इसमें मर जाए, उसके पास खाने और पीने का इंतजाम है, तो ऐसी सूरत में वो गुनहगार होगा। तो इससे अंदाजा लगाइए कि खाना और पीना ये भी अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म है, इसलिए जब भी खाए और पिए तो ये समझ कर खाए कि मैं अल्लाह के हुक्म पर खा रहा हूं। खाना भी इंशाल्लाह इबादत बन जाए। लेकिन आगे फरमाया वाला तू सिर्फ खाओ पियो सही, लेकिन इसमें भी जरा हद में रहो, हर काम लिमिट में होता है तो अच्छा होता है, और लिमिट मत हो जाओ, इसराफ ना करो, हद से ज्यादा ना बढ़ो, वरना तुम्हारा नुकसान होगा। तो खाने और पीने के सिलसिले में भी अल्लाह तबारक व तआला ने और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहकामात दिए। चुनांचे कुरान मजीद की सूरह कहफ की जिस आयत का टुकड़ा मैंने पढ़ा था, उसमें अस्हाबे कहफ जो घार में चले गए थे चंद नौजवान, उनकी एक बात कुरान ने नकल की है कि जब वो बेदार हुए तो उन्होंने अपने एक साथी को भेजा कि अपने में से एक आदमी को भेजो, तो शहर में जाए, छुपता छुपाता जाए, रूपोश होकर जाए, और वहां जाकर देखे जो कुछ मिले वो लेकर ना आए, इसलिए कि भूख लगी थी। फलियंदुर, वहां जाकर खूब अच्छी तरह देख ले, गौर कर ले, अय्युहा अज़का तुआमन, ये खाना तो बहुत सी जगहों पर शहरों में मिलता है, लेकिन कहाँ का खाना बहुत पाकीज़ा है। ये अज़का का जो लफ्ज है इसमें दो चीजें बयान की जाती है, नंबर एक वो खाना हलाल हो हराम ना हो, जो चीज खाई जा रही है वो हलाल हो हराम ना हो, और दूसरी बात उलमा ने इसमें बयान फरमाई है कि अज़का का माना ऐसी चीज जिसको खाकर इंसान के जिस्म में ताकत आए, इसको खाने से इंसान की सेहत अच्छी हो जाए, बरकरार रहे। तो दो चीज़ें शरीयत ने हमें ऐसी चीज़ों को खाने का हुक्म दिया कि एक तो वो चीज़ शरीयत के एतबार से हलाल हो हराम ना हो, और दूसरी चीज़ जिसका ख्याल रखना है कि जो भी कुछ हम खा पी रहे हैं वो चीज़ फ़ायदा देने वाली हो, नुकसान देने वाली ना हो। जिस्मानी एतबार से उसको खाने के बाद इंसान को ज़रर और नुकसान ना हो बल्कि फ़ायदा हो, सेहत अच्छी बने या बरकरार रहे, ऐसी चीज़ों को खाना चाहिए। जो चीज़ें हराम है शरान उसको तो खाना बहुत बड़ा गुनाह है, और वो चीज़ें जिसको खाना अल्लाह ने हराम तो नहीं किया है, शरीयत के एतबार से उसके हराम और नाजायज़ होने का फतवा नहीं लगता, लेकिन उसको खाने से इंसान के जिस्म के एतबार से उसको नुकसान होता है, कमज़ोरी आती है, बीमारियाँ आती है, तो ऐसी चीज़ों को खाना भी शरीयत की नज़र में पसंदीदा नहीं। ये मैं फतवे की बात नहीं कर रहा हूँ, शरीयत इसको पसंद नहीं करती कि ऐसी चीज इंसान खाए और पिए जिससे उसको नुकसान होता है। इसलिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत, आपकी जिंदगी का तरीका, आपकी सुन्नतें खाने पीने के सिलसिले में भी उलमा ने बयान फरमाया। आपके खाने का भी एक तरीका था कि किस तरह खाते थे, कौन सी चीज खाते थे, उलमा ने मुस्तकिल ये बातें अहादीस में बयान की गई। चुनांचे मिसाल के तौर पर खजूर हम सब खाते रहते हैं, अल्लाह सबको खिलाए, खाने भी चाहिए, बहुत अच्छी चीज़ है, लेकिन हर चीज़ में एक तासीर होती है। कुछ चीज़ें ऐसी है जो अपने मिजाज के एतबार से गर्म है, बदन में जाकर गर्मी पैदा करती है, कुछ चीज़ें ऐसी है जो बदन में जाकर ठंडक पैदा करती है। मौसम के एतबार से हम लोग सब जानते हैं, ठंडी का मौसम आ रहा है, मेथियाँ बनना शुरू हो गई है, भाई ठंडी में ही खाते, इसको गर्मी में कोई नहीं खाता, इसलिए कि गर्म है। सर्दी गर्मी का मौसम आ जाए तो लोग ककड़ी खाते हैं, नींबू का शरबत पीते हैं, सब जानते हैं थोड़ा बहुत, तो इतना आप अलैहिस्सलाम खजूर अकेले नहीं खाते थे। जाहिर है कि खजूर उस इलाके का फल है, इलाका भी गर्म है, हिजाज़ मुकद्दस आमतौर पर वहाँ गर्मी ज़्यादा होती है, गर्मी में गर्म चीज़ खाए तो इंसान के जिस्म के एतबार से नुकसान हो सकता है। तो आप खजूर खाते थे तो उसके साथ ककड़ी मिलाकर खाते थे, खजूर गर्म है, ककड़ी ठंडी है, दोनों को मिलाकर खाने से जिस्म को नुकसान नहीं होता बल्कि फ़ायदा होता है।
एक मिसाल है। फिर आपने परहेज भी सिखाया, जो डॉक्टर लोग बताते हैं कि इस बीमारी में ये परहेज करने का, शुगर हो तो मीठा नहीं खाने का, प्रेशर हो तो नमक नहीं खाने का, फुला फरा चीज़ें बताई जाती है, ये भी हदीस शरीफ से साबित है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक मर्तबा किसी के यहाँ दावत थी, आप तशरीफ़ ले गए, सहाबा बुलाते थे, नेक लोगों को बुलाना चाहिए, खिलाना चाहिए, हदीस शरीफ में भी है, ला याकुल तआमका इल्ला तकी, तुम्हारा खाना मुत्तकी लोग खाएं, अच्छे लोग खाएं, इसलिए खाने से जो नेकियां करेंगे तुमको उसका फ़ायदा होगा। तो आप अलैहिस्सलाम को दावत थी, हज़रत अली रदी अल्लाह तआला अन्हु भी साथ थे, खजूरें बहुत ज़्यादा पकने का मौसम था, घरों में इस तरह खोशे लटका कर रखते थे, आप अलैहिस्सलाम ने उसमें से तनावुल फरमाना शुरू किया, खाने लगे, हज़रत अली भी आपके साथ खाने लगे। आपने फरमाया हज़रत अली से, अली मह बस करो, थोड़ा खाने के बाद उनको रोक दिया और फरमाया फ़इन्नका नाक़िहुन, अभी तुम्हें नकाहत ज़्यादा है, कमज़ोरी, अभी अभी बीमारी से उठे हो, तुम्हारे मैदे में अभी खजूर को हज़म करने की इतनी ताकत नहीं, इसलिए परहेज़ करो। हज़रत अली को बिठा दिया, रोक दिया खाने से। फिर कुछ दूसरा खाना आया, हज़रत अली रदी अल्लाह तआला अन्हु को चूँकि पहले मना किया गया था इसलिए वो भी वहाँ भी हाथ नहीं बढ़ाया, आपने फरमाया अब इसमें से खाओ, ये तुम्हारे लिए ज़्यादा मुनासिब है, इससे तुम्हें फ़ायदा होगा। तो मालूम हो कि इंसान को खाने से पहले ये सोचना चाहिए कि ये चीज़ मुझे फ़ायदा देगी या नुकसान देगी। सिर्फ पेट भरना मकसूद नहीं है, सिर्फ पेट भर लेना मकसूद नहीं है, पेट में जाने के बाद उस खाने का असर क्या होगा, सिर्फ ज़बान का चटकारा मकसूद नहीं है, पेट में जाने के बाद उसका असर क्या होगा, ये भी सोचना और समझना चाहिए। और हर ऐसी चीज़ से अपने आप को बचाना चाहिए जिससे इंसान को नुकसान होता है। एक तो खाने पीने की चीज़ें, उसके अलावा बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो हमारे माशरे में, समाज में लोग खाते और पीते रहते हैं, जिसमें फ़ायदा एक रुपये का नहीं है, नुकसान ज़्यादा है, बल्कि नुकसान ही नुकसान है। जितने व्यसन हैं, पान, मावे, गुटखे, सिगरेट, शराब और इस लाइन की जितनी चीज़ें, समाज में हर दूसरा आदमी आपको आम तौर पर नज़र आता है, पिचकारी मारता हुआ, गुटखा खाता हुआ, विमल खाता हुआ और मावे खाता हुआ, और समझता है कि बस कुछ नहीं। ये चीज़ें ज़रा हम दिल पर हाथ रखकर सोचे कि इसमें क्या फ़ायदा है। कंपनी की खुद कहती है कि नुकसान देने वाली चीज़ है, ऊपर लिखा है तम्बाकू खावा दी कैंसर थाई छे, लिखा है, इल्म भी है, लेते तो पढ़ते तो है ना, और कंपनी वालों का अल्लाह भला करे, उन्होंने उस पर ऐसे फ़ोटो भी रखे हैं कि इसको देखकर आदमी को ज़रा कराहत हो कि यार कहीं मेरा ऐसा हश्र नहीं हो। लेकिन अपने हैं मुसलमान, इसलिए भरोसा अल्लाह की ज़ात पर, मामला ये है, अपने हैं मुसलमान इसलिए भरोसा अल्लाह की ज़ात पर कि किसी चीज़ से कुछ नहीं होता है, सब कुछ अल्लाह से ही होता है, बार बार जमात में सुनते ही रहते हैं, इसलिए पूरा तवक्कुल है कि कुछ भी खाओ तो फिर जहर भी खाओ, वो भी अल्लाह के हाथ में है ना, जहर खाने से आदमी तो खालिद बिन वलीद कहाँ मरे थे, जहर खा लिया था, तो वो तो कोई नहीं खाता है। तो तवक्कुल का ये माना हरगिज़ नहीं है कि जो चीज़ चाहे, अल्लाह ताला ने हर चीज़ में तासीर रखी है और ये अल्लाह की सुन्नत है। ये पानी पियोगे तो प्यास बुझ जाएगी, आज तक ज़िंदगी में एक भी मरतबा ऐसा नहीं हुआ कि आपने पानी पिया और प्यास न बुझी हो। खाना खाएंगे तो पेट भरेगा, अल्लाह ने उसमें तासीर रखी है, खाना खाते हैं तो पेट भर जाता है। वो तो कभी कभार साल साल में, सदियों में एक आध वाक़ ऐसा होता है कि आग नहीं जलाती, वो हज़रत इब्राहिम के लिए था, वो सबके लिए ऐसा हो जाए वो ज़रूरी नहीं है, आम सुन्नत तो यही है और अल्लाह ताला ने हमें उसी को फॉलो करने का हुक्म भी दिया। लिहाजा इस तरह की चीज़ें जिसको खाने से नुकसान के सिवा कुछ नहीं, ऐसी चीज़ों को खाते हैं उससे एक तो अपनी सेहत बर्बाद करते हैं, किस्म किस्म की बीमारियाँ लग जाती है, और बीमारी न भी लगे तो ये जो पैसे हम इसके पीछे खर्च कर रहे हैं क्या इसका कोई हिसाब नहीं होगा? अल्लाह ताला ने जो माल दिया है उसको खर्च करने का भी तो तरीका बताया, ऐसा तो नहीं कहा कि उड़ाओ जहाँ चाहे। बेतहाशा उम्मत का पैसा इसमें उड़ रहा है, नौकरी धंधा कुछ नहीं है और रोज़ाना 5 विमल खाता है 10 रुपये वाले, और रोज़ाना 10 सिगरेट पीता है, पैसे कहाँ से लाता है? कहीं से भी आते हैं। अल्लाह के वास्ते इन चीज़ों को भी छोड़ना है, जो चीज़ धीरे धीरे हमें हलाकत की तरफ ले जाए, और बेशुमार वाक़ियात हो रहे हैं,
अब ये कहता है कि बहुत इतने सारे लोग खाते हैं, सबको थोड़ा कैंसर होता है, दो पांच को ही होता है, तो दो पांच में आपका नंबर लग गया तो खुद अपना नुकसान। जब आप परेशान होंगे तो आपके घर वाले परेशान, और उसमें जितनी बुराइयां हैं, ये तो सेहत की बर्बादी, माल की बर्बादी, और फिर घर वालों की परेशानी, और आखिर में परेशान हो होकर तकलीफ उठा के मरना। क्या आपने ऐसे वाकयात नहीं देखे, नहीं सुने? मुंह का कैंसर होता है, अल्लाह हम सब की और तमाम मुसलमानों की अल्लाह हिफाजत फरमाए, कितना खतरनाक। खुद मैंने अपनी आंखों से अपने एक भाई को देखा, अल्लाह उनकी मगफिरत फरमाए, मुंह का कैंसर हुआ, इतनी खराब हालत, इतना पीप अंदर से, कीड़े और बदबू इतनी कि उस घर में ठहरना मुमकिन नहीं, कोई हाथ लगाने के लिए तैयार नहीं, और वो पीप निकलकर अंदर मुंह में आता है, बाहर नहीं अंदर। तसव्वुर करे आदमी को, तसव्वुर से घिन आती है जिस आदमी के ऊपर ये गुजरती है, तो क्यों हम उस रास्ते पर जा रहे हैं, क्यों हम अपने आप को उस रास्ते पर डाल रहे हैं? अपने बच्चों को देखते हैं, 13, 14, 15 साल के जवान बच्चे अभी टीन एज में है और खा रहे हैं, ये पोहरा से खाए तो बाप खुद ही खाता है, बच्चों को लेने बेचता है, ज्यादातर तो बच्चों को आदत वहां से होती है कि बचपन से बेचता है, बच्चों को ही लेने जाए, बेटा सिगरेट ले गया, अब बेटा जाता है और अब्बा के पॉकेट में से एक दो निकाल के फिर वो भी शुरू करता है, अब्बा पीते तो फायदे की चीज होगी ना, और अब्बा के नाम पर बहुत सी मर्दा दुकान से ले भी आता है उधार में। तो अपने आप को इन चीजों से बचाना है, एक नुकसान तो ये है, दूसरा नुकसान क्या है, इसकी बदबू। किसी भी मुसलमान को तकलीफ पहुंचाना हराम है। आपने ये मसला सुना होगा, जुमा का दिन है, आप अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि तुम में से जो आदमी प्याज और लहसुन खाए उसको चाहिए कि हमसे दूर रहे, एक रिवायत में हमारी मस्जिदों से दूर रहे, इसलिए कि कच्ची प्याज और कच्चा लहसुन मुंह में बदबू पैदा करता है, और खा के आदमी मुंह साफ किए बगैर फौरन आ जाए तो मस्जिद में आजू बाजू में इंसान भी होंगे, उनको तकलीफ होगी, फरिश्ते हैं, फरिश्तों को तकलीफ होगी, बदबू से बहुत तकलीफ होती है, तो आपने मना फरमाया। अब इस बदबू से, प्याज की बदबू तो खत्म हो जाती है, यानी मुंह साफ कर ले आदमी, ब्रश कर ले, मिसवाक कर ले, कुछ मिंट वाली चॉकलेट खा ले तो बदबू खत्म होती है, लेकिन ये बीड़ी पीने वाले नमाज में बाजू में आ जाए तो इंसान की पूरी नमाज खत्म, कपड़ों में से, बाल में से, हर चीज में से बदबू आती है, और सबसे ज्यादा तकलीफ में उनकी बीवी बच्चे रहते हैं, एक बिस्तर पर सोना है अपनी बीवी के साथ, आदमी कैसे सोएगा ऐसी बदबू की हालत में, उनकी तकलीफ का कोई एहसास नहीं, वो तो कुछ नहीं कहती है, बेचारी क्या कहेगी, उसका चलता क्या है तुम्हारे सामने। एक शख्स के बारे में मैंने सुना, वो बहुत खाने का आदी था, जाहिर है कि बीवी जब नई नई आती है तो मना करती है, तो पहली रात को मैंने उसको बोल दिया था, पहली रात को कि देख मेरी दो बीवी है, एक तू और एक ये, इसलिए इससे मुझे कभी रोकने की कोशिश मत करना, और फिर फखर से कह रहा था कि मैंने तो पहली रात को ही कह दिया था, अब पहली रात को ऐसी धमकी दे दी हो तो बीवी बिचारी क्या कहे, लेकिन उस पर क्या गुजरती है। फिर जगह जगह थूकने की आदत, रास्ते खराब करते हैं, और सबसे बढ़कर मस्जिद के बैतुल खला खराब करते हैं, जाके देखो क्या हाल है, मस्जिद वालों को मजबूरन कुछ रखना पड़ता है, भाई इसमें थूको, फिर भी उसमें थूकना नहीं आता। और ये ताज्जुब की बात यह है कि यही खाने वाला अपने घर का बैतुल खला कभी खराब नहीं करते, किसी के घर में आपने नहीं देखा होगा, हालांकि खाने वाले सब होते हैं, लेकिन अपने घर का बैतुल खला पिचकारी मार के खराब नहीं करेंगे, अल्लाह के घर का बैतुल खला खराब करो, नया से नया बनाओ, चंद महीनों के बाद देखो आप हालत खराब, क्या अजीब बात है। अल्लाह के घर का हमें इतना भी अदब एहतराम नहीं कि हम उसका ख्याल रखें। इसलिए अपने आप को इन चीजों से, जो बचे हुए हैं उनके लिए तो मामला आसान है, ये नुकसान समझने के बाद आदमी पागल तो नहीं है कि ऐसी चीज की तरफ जाए। हमारे बहुत से नौजवान अब धीरे धीरे शराब की तरफ जा रहे हैं, हुक्के, पहले वो फ्रूट वाला हुक्का आया, जगह जगह महल्ले में चंद नौजवान बैठ जाते हैं और लेके बैठते हैं, यहीं से फिर आगे सिलसिला बढ़ता है, ये जो फ्रेंड सर्कल है ऐसा, ये आपको शराब तक ले जाएगा, और उससे आगे अब तो अल्लाह माफ करे, अल्लाह बचाए उम्मत को, ड्रग्स तक बात पहुंच चुकी है, जगह जगह मिलने लगा है,
और छोटे छोटे बच्चों को जवानों को फंसाया जा रहा है, बेचने वाले भी अपने, पीने वाले भी अपने। अल्लाह के वास्ते इन चीज़ों से अपने आप को बचाए, मुआशरे को बचाने की फिक्र कीजिए। तो जो बचे हुए हैं वो तो पक्का इरादा करेगी इंशाल्लाह हम जिंदगी भर इन चीज़ों को हाथ नहीं लगाएंगे। थोड़ा सा सोचिए कि जो लोग रोजाना 10 सिगरेट पीते हैं, भाई कितने का था सिगरेट का पैकेट? एक नंग 10 रुपये का, तो कम से कम 5 समझो, 5 रुपये की एक सिगरेट। अगर 10 पीता है तो रोजाना के 50 रुपये हुए, महीने के कितने हुए भाई? 1500 रुपये हुए, महीने के 1500 रुपये ऐसी चीज में डाल रहा है जिसका नफा नहीं बल्कि नुकसान। तो ये 1500 रुपये कोई अच्छे अपनी जात पर लगाना भाई, काजू बादाम पिस्ते लाकर खा सेहत अच्छी रहेगी, गोश्त लाकर खाओ सेहत अच्छी रहेगी। अगर पहले से अल्लाह ने बहुत दिया तो गरीबों की मदद करो, आखिरत में 1500 रुपये क्या काम आए? और इस पर अगर सवाल हो गया तो जवाब क्या होगा? ये विमल खाने वाले, छोटे छोटे रोजाना 100-200 रुपये कमाने वाले कितना विमल खाते हैं, कोई फायदा नहीं इसके पीछे। इसलिए अपने माल को अपनी जान को अल्लाह की अमानत है, सब ये हमारा नहीं है, इसकी हिफाजत। और जिनको आदत है वो हिम्मत करके छोड़ने की कोशिश करें। अगर खुद नीयत और पक्का इरादा कर लिया तो छोड़ना कुछ मुश्किल नहीं है, बहुत से हैं छोड़ने वाले और उनकी जिंदगियां बन गई। तो हिम्मत करें कि इंशाल्लाह छोड़ेंगे, थोड़ा थोड़ा करके छोड़ने लगे। एक मरतबा पक्का इरादा हो जाए कि मुझे अल्लाह के यहाँ जवाब देना, इससे बड़ी कोई ताकत छोड़ाने वाली नहीं है। पक्का इरादा हो जाए कि मुझे अल्लाह के यहाँ जवाब देने, माल अल्लाह की अमानत है, जिसम अल्लाह की अमानत है, मैं इंशाल्लाह ऐसी चीज़ें छोड़ दूँ, और थोड़ा थोड़ा कम करते करते छोड़ दीजिए, जिंदगी भर की निजात मिल जाए। अभी लॉकडाउन में लोगों ने कितने कितने महंगे लेकर खाए, और हर आदमी ने धंधा शुरू कर दिया कि ये अच्छा धंधा है। तो ये धंधा करने के बारे में भी उलमा से पूछिए कि ऐसी चीजें बेचना कैसा है, सही है कि नहीं, मुझे बेचना चाहिए कि नहीं बेचना चाहिए, उसकी आमदनी का क्या मसला है, सिर्फ हलाल होना नहीं, तैयब पाकीजा है कि नहीं। हम ऐसी चीज क्यों फरोख दें जिससे लोगों को नुकसान होता है? दुनिया में कमाने के और बहुत सारे धंधे हैं। इसलिए अपने आप को, अपने घर वालों को, अपने माशरे और समाज को इससे बचाने की बहुत ज्यादा जरूरत है, वरना अंजाम बहुत बुरा होता है। अल्लाह तबारक व तआला हम सब की हिफाजत फरमाए। और एक आखिरी बात, दोबारा लॉकडाउन की बातें अखबारात में आने लगी है, खौफ फैलाया जा रहा है। अल्लाह ताला ने हम सबको भी अकल दी है तो थोड़ा अकल से भी काम ले, हर बात को आगे बढ़ाए नहीं। एक बात तो ये तहिया कर ले कि जो भी ऐसा मैसेज आएगा हम दूसरों को नहीं भेजेंगे, खुद पढ़ लो अगर पढ़ना है तो, लेकिन दूसरों को तो नहीं भेजेंगे, बहुत सारे भेजने वाले हैं, इसलिए हम दूसरों को नहीं भेजेंगे। इस सिलसिले इस तरह की कोई बात आए तो घबराने की हर की ज़रूरत नहीं है, बहुत दिन हो गए, बहुत महीने हो गए, सब कुछ देख चुके हैं। इसलिए अपने एतबार से जितने एहतियात मुमकिन है शरीयत की हदूद में रहते हुए उतना एहतियात करें, बाकी मामला अल्लाह की ज़ात पर छोड़ें। दुआओं से गाफिल ना हो, हिफाजत करने वाले अल्लाह है, दुआओं से गाफिल ना हो, दुआ का अहतमाम करे, वो यकीनी असबाब है, सदक़े का अहतमाम करे, दुआ का अहतमाम करे, इन मर्ज़ों से बचने की जो दुआ है वो पढ़ें, गरीबों की मदद करें, और खामखा का खौफ अपने दिमाग पर सवार न करे और लोगों को डराना छोड़ दे। हुकूमत ने इसकी जिम्मेदारी ले ली है, इसलिए हमें इसकी जिम्मेदारी लेने की ज़रूरत नहीं है। लिहाजा अपनी अकल से काम ले, इस तरह की अफवाहों पर ज़्यादा ध्यान न दे, अपने एतबार से जो अपनी ज़िंदगी का मामूल है उसको आखिरत के एतबार से, दुनिया के एतबार से पूरे करें, एहतियाती तकाज़ों को पूरा करें। बाकी डर के मारे घरों में बैठे रहने की ज़रूरत नहीं है, जमात के साथ नमाजें पढ़ें, अपने कारोबार की हैं तो वो करें, अल्लाह तबारक व तआला हिफाजत फरमाएंगे। सुभानअल्लाहि व बिहम्दिही, सुभानकअल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत व नस्तग़फिरुका व नतूबु इलैक। इंशाअल्लाह इशा के बाद तफसीर होगी। शामिल इबादत।